of India, Ministry of Railway, Railway Recruitment Boards, details, centralized employment notification. एटा होची रेलवे रे गोटे नोटिफिकेशन जोटा कि लेटेस्ट कौन बाहरी पोस्ट रेलवे तरफ रू सेटा आम देखा कतोटी पोस्ट रही है आम देखा टोटाल तो समस्ते जानी जाइए ये 32,000 पोस्ट रही 32,400 केते गोटे पोस्ट रही तो आम देखा तार डेट कौन रही ये देखो पब्लिक है 22 जनवरी 2025 22 तारीख में पब्लिक है ओपनिंग डेट रही टाइम 23 ओपनिंग है से वेबसाइट एप्लाय स्टार्ट है तार क्लोजिंग डेट रही 22/2 रही फेब्रुआरी 2 तारीख रही तार क्लोजिंग डेट। जदि मॉडिफिकेशन करेंगे आपड़ ताहले जदि कौन ऑनलाइन प्रोसेस रे भूल हो जाए ताहले आपड़ 25/2 रु 6/3 मध्य 25/2 रु 6/3 मध्य आपड़ करेक्शन करेंगे किसी जिनिस आपण ऑनलाइन करवा टाइम रे जदि भूल होता है वेबसाइट डाउन जो किसी जिनिस रही जाए ताहले आपड़ अपडेट करेंगे 25/2 फेब्रुआरी 25 2025 रु 6/3 2025 मध्य आप करेंगे करेक्शनटा। आउ कौन रही देखा देखो रही पोस्ट नेम वेरियस पोस्ट लेवल 1 to 7 रही पे मैट्रिक्स तार दरमा रही 18,000 इनिशियल पे रही 18,000 दरमा वेरियस रही डिफरेंट रही मेडिकल स्टैंडर्ड एज फॉर एनेक्चर 1 ए रे लिखाई सब जिन तार एज कौन रु 36 वर्ष रही 2025 हिसाब आप हिसाब करेंगे एज रिलैक्सेशन रही तले देखा से टोटाल वैकेंसी कौन रही 32,438 वैकेंसी रही 32,438 वैकेंसी आपड़ पाइपर। आउ कौन रही बहुत गुड़े पोस्ट रही 32,000 एटी आपड़ जदि ठीक से पढ़ापढ़ी करेंगे किसी यार असुविधा ना निज उपर विश्वास रखु आप निश्चय पाइबे है आम डिटेल्स जाना कौन कौन रही मेडिकल कौन मांगी से भी ये देखने ये एज लिमिट रही 18 रु 36 वर्ष रही 36 वर्ष रही आप एज रिलैक्सेशन रही एज रिलैक्सेशन ये रही देखो ओबीसी 3 वर्ष एसटी एससी 5 वर्ष एक्स सर्विसमैन मानक एक्स सर्विसमैन ऑन रिजर्व एक्स सर्विसमैन रही 3 वर्ष ओबीसी एक्स सर्विसमैन 6 वर्ष एसटी एससी एक्स सर्विसमैन रही 8 वर्ष एक्स सर्विसमैन ये रही 6 मंथ आपड़ करेंगे अटेंडेंस करेंगे ताहले हेबो। पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी रही 10 वर्ष ऑन रिजर्व हैंडिकैप मानक 10 वर्ष ओबीसी हैंडिकैप मानक 13 वर्ष एसटी एससी मानक 15 वर्ष रही एमती तार रिजर्वेशन रही। एंट्री कौन अप्रेंटिस मानक एज रिलैक्सेशन रही एज कौन निजी देखो 18 रु 36 वर्ष भितर आप एज होता दरकार और 2/1 तार जन्म ऑन रिजर्व जी कैंडिडेट अच्छा जन्म 2/1/1999 पूर्वर हो दरकार 2/1/1999 रु 1/1/2007 मध्य आप जन्म ग्रहण कर दरकार ओबीसी मान 2/1/86 और एसटी एससी मान 2/1/1984 मसीहा मध्य आप जन्म ग्रहण कर आवश्यक। एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन रही देखा ये मिनिमम क्वालिफिकेशन रही 10th रही आप 10th जदि पास कर 10th रही क्वालिफिकेशन आईटीआई दरकार नहीं कि आमर डिप्लोमा दरकार नहीं टेक्निशियल क्वालिफिकेशन किसी दरकार नहीं आप जब 10th
दशम पास होइछन्ति ताहेले आपण इलिजिबल एठी आपण पकै परिबे रेलवे रो जो जॉब बाहर 32,400 सेटा आपण पकै परिबे केवल आपणक पाखरे दशम सर्टिफिकेट फाइनल सर्टिफिकेट थिबा आवश्यक। एठी फीज कोन रहिछ देन कैंडिडेट अप्लाइंग फॉर द पोस्ट ऑफ सेन हैव टू पे प्रेस्क्राइब एठी रहिछि 500 टका रहिछि and below action out of the fees 500 an amount 400 shall be refunded due to course जिते बेले आपन एग्जाम हेबो सीबीटी एग्जाम हेबो जिते जो टाइम रे आपन फीस देबे 500 टका को माने 500 टका देबे जो माने कि अदर्स जनरल से माने 500 टका फीस रहिछि सेमिद्रु 400 टका रिफंड हेबो जिते बेले सीबीटी एग्जाम देबे जदि हैंडीकैप्ड एसटी एससी ट्रांसजेंडर फीमेल एक्स सर्विसमैन मानक पई 250 टका रहिछि 250 टका आपन को रिफंड हे जिवो किंतु जनरल मानक पई 500 टका देबे से मानक 400 टका रिफंड हेबो। मोड ऑफ पेमेंट कोन रहिछि आपन नेट बैंकिंग रे ऑनलाइन रे आपन पे करिवे आपन पैसाटा आ कोन रहिछि डिटेल्स रे हम देखिबा धीरे धीरे स्क्रॉल करबा नहले छाड़ हे जिवो स्किप हे जिवो क्वालिफिकेशन फीस गला आमे देखिबा भी फिट मेडिकल कोन रहिछि एटा अप्रेंटिस मानक पई एटा स्पेशल जो हैंडीकैप मानक पई रहिछि जति आपण हैंडीकैप ताहले आपण निजे एटा वीडियो पॉज करी आपण देखि नेबे टिके पॉज करी आपण ये करबे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहिछि तखन एग्जामिनेशन ड्यूरेशन 90 मिनिट रहिबो नंबर ऑफ क्वेश्चन कोन रहिबो तखन नंबर ऑफ क्वेश्चन रहिबो जनरल से रहिबो साइंस रहिबो 25 मार्क मैथ रहिबो 25 जनरल रीजनिंग रहिबो 30 मार्क जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर रहिबो 20 मिनिट रो ए 20 टी क्वेश्चन रहिबो आपन को 90 मिनिट रो टाइम दिया जिवो 1 घंटा 30 मिनिट टाइम दिया जिवो टोटल रहिबो 100 टी क्वेश्चन रहिबो आपन सेटा 90 मिनिट भितर आपन करबा दरकार एठी 3 रे गुटे 3टा क्वेश्चन रे गुटे नेगेटिव मार्किंग रहिछि एटा आपण जो प्रिपेयर करबे जो एग्जाम पे क्वेश्चन टाइप्स सॉरी आपण जते बेले प्रिपेयर हेबे ए एग्जाम पे आपण अधिका किसी पढ़िबेनी जोटा एठी लेखा हिसी जोटा नोटिफिकेशन रे दिया हिची सेटा ही आपण प्रिपेयर हेके जिवे प्रिपेयर देखंतु एठी कोन लेखा हिची सिलेबस अछि मैथमेटिक्स रो कोन कोन पढियो नंबर सिस्टम बोधमास डेसिमल फ्रैक्शन एलसीएम एलसीएच रेशियो एटा गुटे प्रॉफिट लॉस अलजेब्रा ज्योमेट्री ट्रिगोनोमेट्री एटा सब पढिबे एमती मैथ रो रहिछि जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रो मध्य से सेम अछि जोटा एठी जोटा लेखा हिची सेटा ही आपण सेटा ही आपण प्रिपेयर हेकी एग्जाम देबा पय जिवे जनरल साइंस पय मध्ये रहिछि तखन तो एठी जनरल अवेयरनेस एंड करंट अफेयर मध्ये रहिछि साइंस एंड टेक्नोलॉजी स्पोर्ट्स कल्चर एमती रहिछि आपण एटा ही प्रैक्टिस करिके जिवे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो जे पीईटी रहिछि कोन रहिछि मेल कैंडिडेट पय रहिछि मेल कैंडिडेट शुड बी एबल टू लिफ्ट एंड कैरी 35 किलो वेट 35 केजी ओजन बोही की 100 मीटर 2 मिनट रे जिवे 35 केजी वेट ओजन बोही की 100 मीटर जिवे 2 मिनट रे आपण क्वालिफाई करिवे आउ कोन रही छि 1000 मीटर जिवे 4 मिनट 15 सेकंड रे एटी ओजन बोहिबेनी केवल दौड़ी के जिवे 4 मिनट 15 सेकंड रे 1000 मीटर एटा पो मानक पय जे मानक पय कोन रही छि 20 केजी रही ओजन बोहिबे 20 केजी 100 मीटर जीवे 2 मिनट रे पो माने 35 केजी 2 मिनट रे जीवे 100 मीटर जो मानक पय 20 केजी करा है 15 केजी किलो कम अछि तांगर
रन कौन कर 1000 मीटर जी 5 मिनट 40 सेकेंड पुओ मान 4 मिनट 15 सेकेंड दिखाई झील मान 5 मिनट 40 सेकेंड आपण से पार करेंगे जो टाइम रही लिमिट ता पूर्व आपण से नेक्स्ट पारी को आपण जाइथिबा आवश्यक पीटी रही पीटी पर आउ कौन रहा एक्स सर्विस मान रही नोट प्रेगनेंसी फीमेल कैंडिडेट मान रही ट्रांसजेंडर कैंडिडेट मान रही आप जो ये रही आप वीडियो पॉज करके देखी ने एप्लाय केमती करेंगे जदि आप निजे निज पाखे कंप्यूटर फंप्यूटर अच्छी ताहले आप निजे जेपीजी केमती कलर फोटोग्राफ ता फोटोग्राफर इमेज रचास रोषे भी ये सब आप देखी ने ना जदि आप निजे ऑनलाइन कर जदि जाना ताहले आप मो सेवा केन्द्र बा सीएससी जनसेवा केन्द्र को आप विजिट करेंगे जदि आप हैंडिकैप ताहले आप सर्टिफिकेट धरते एसटीएससी मान सर्टिफिकेट ओनली फॉर कैंडिडेट इक्वल टू पास फॉर ट्रेन लेवल ट्रेन पास आप एसटीएससी सर्टिफिकेट आप दरकार हो आप धरिकी जाइए ऑनलाइन सेंटर को यहाँ मुझे लास्ट देदेवी कौन रही तार वेबसाइट से लास्ट को देखा आउ किसी ना एमती इम्पोर्टान्स किसी ना ये सब वेबसाइट एड्रेस सब स्टेट पे अलग अलग वेबसाइट रही आम देखा भुवनेश्वर देखा भुवनेश्वर पे आरआरबी ये रही देखो भुवनेश्वर आम ये वेबसाइट को जीवा rrbbbs.gov.in रे आप जाकि ऑनलाइन करें यहाँ केतोटी रही सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पीटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एम मेडिकल एग्जामिनेशन तार रही डिसेबिलिटी मान रही केतोटी कोड केतोटी रही एठी गोटे वार्निंग रही एठी आपण दिया जाइए जे आपण कौन सी दलाल जो माने कि एग्जाम रे मो पास करदेवी मो पैसा नहीं कि मो कंटाक्ट अच्छी एमती कहले आप विश्वास करेंगे कहीं आमर जो ये अच्छी आरआरबी वेबसाइट अच्छी सेटा कौन सी दलाल ये करेंगे ना यहाँ गवर्नमेंट ही तार करें सेटा वार्निंग दिखाई आप एमती ठकामी रे पड़े ना केते रही आम जावा ऑफिशियल वेबसाइट को जावा एटा होची ऑफिशियल वेबसाइट indianrailway.gov.in एटा को आपण जाई ऑनलाइन करि परिबे एठी तले आम भुवनेश्वर रे क्लिक करबा भुवनेश्वर रे क्लिक कला परे आरआरबीबीएस जोटा म कहउतिले नोटिफिकेशन रे से वेबसाइट को विजिट करिवे एटा एमती गोटे आसीबो ताको काटि देबा एठी देखो एठी देथिबो एप्लाई ऑनलाइन लिंक देछि मो आ गोटे वीडियो रे देखेबी केमती अप्लाई करबा सेटा मो देखेबी थैंक यू जय जगन्नाथ आपण मो वीडियो को लाइक करंतु शेयर करंतु सब्सक्राइब करंतु भगवान आपण को मंगलमय रखो गेम खेली सबुदिन जीति पारे 500 ରୁ 1000 टंका एही जो गेम अच्छी से मो डिस्क्रिप्शन दे दीची
तो ये डिस्क्रिप्शन छुईला पर निज मोबाइल फास्ट प्रथम रेजिस्टर करेंगे तापर किसी 500,000 टଙ୍କା मनी डिपोजिट करने पड़ो डिपोजिट कर सारापर किसी गेम अच्छी तले जोटा कि आपको खेलवा पड़ो टिके 10 टଙ୍କା 50 ଟଙ୍କା 100 ଟଙ୍କା ଏମିତି ଖେଳିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଯଦି ଖେଳି ସାରିଲା ପରେ ଏଇଟା ଆଉ 10 ଜଣଙ୍କୁ ପଠାଇବେ ସେ 10 ଜଣ ଯେତେବେଳେ ଖେଳିବେ ତାର କମିଶନ ଆପଣ ପାଇବେ ଆପଣ ମାତ୍ର 50 ଟଙ୍କା ଖେଳିକି ଆପଣ 500 ରୁ 1000 ଟଙ୍କା ଇନକମ୍ କରିପାରିବେ ପୁଣି ସେ 10 ଜଣଙ୍କୁ କହିବେ ଆପଣ ସେ ଗେମ୍ ଖେଳିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ଖେଳିଲେ ଆପଣ ସାଲାରୀ ପାଇବେ पर डे एमती सालारी ରହିବ टोटाल आपको मिसिकी 1800 ରୁ 2000 अर्निंग हेबो डेली तो एई गेम को आपण खेलंतु और पैसा कमांतु।